ये पास्ता मैं फ़र्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ और आपको बताऊँगी कैसे बनाया मैंने। ये कढ़ाई ले ली, उबालने रख दिया, फिर उसमें तेल डाल के, ज़ीरा डाल के, थोड़ी सी लहसुन और ग्रीन मिर्च डालनी है आपको, और साथ में एक टमाटर भी डालना है बड़े साइज़ में। इनको अच्छे से भून लेना है नमक डाल के। फिर इसमें हल्दी, नमक और पास्ते के बीच जो मसाला था वो डालना है। ये मसाला थोड़ा वाइट कलर का था, जिसके लिए हमें वाइट सॉस बनानी नहीं पड़ेगी। और इसे अच्छे से भुनने के बाद हम इसे छोटे मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे अच्छे से पीस लेंगे। पीस करने के बाद ये अच्छा सा पेस्ट हमारा तैयार होगा और इसमें हमें बॉयल्ड पास्ता को ऐड करना है। थोड़ा सा और अच्छा दिखने के लिए मैंने इसमें धनिया डाला और ये इतना स्पाइसी था, खाया